इस वक्त हम मोटरवे पे सफ़र कर रहे हैं जी। मोटरवे एंटर हो चुके हैं। लाहौर बरास्ता इस्लामाबाद मोटरवे पे सफ़र कर रहे हैं जी इस वक्त। Tag issuance booths 1 kilometer ahead. 4.5 किलोमीटर कराची मुल्तान मोटरवे। हम इस्लामाबाद लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पर सफ़र कर रहे हैं। इस वक्त हम इस्लामाबाद के लिए मोटरवे पे सफ़र कर रहे हैं और दोस्तों के हमरा